दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल हेल्थ ओके टच में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किलकोफ एलएस सिरप के बारे में। ये बच्चों की किन किन बीमारियों में इस्तेमाल किया जाता है, इसके यूज, डोज, साइड इफेक्ट और इसके फायदों के बारे में पूरी जानकारी आज आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और मेरी वीडियो को अपनी फैमिली और दोस्तों पर शेयर करें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं इसके प्राइस की। तो इस 60 ml पैकिंग की कीमत 65 रुपए है। इसको G4 कंपनी द्वारा बनाया जाता है। दोस्तों बात करते हैं इसके कंपोजिशन की। तो इसके अंदर लिवोसल्बुटामोल 1 mg है, अम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड 30 mg है, ग्वाइफेनासिन 50 mg है। दोस्तों बात करते हैं इसके यूज की। तो दोस्तों इसका इस्तेमाल छोटे बच्चों की बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों यदि बच्चे को बलगम वाली खांसी है, सीने में खेड़ खेड़ रहती है, नमूनिया की शिकायत है, तो दोस्तों इन सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए किलकोफ एलएस सिरप बहुत ही फायदेमंद है। दोस्तों यदि बच्चे को बलगम वाली खांसी होती है तो बच्चे को सांस लेने में बहुत ज्यादा कठिनाई होती है, तो दोस्तों इन सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए किलकोफ एलएस सिरप बहुत ही फायदेमंद है। दोस्तों किलकोफ एलएस सिरप के 2-3 दिन के इस्तेमाल से ही छोटे बच्चे की बलगम वाली खांसी जड़ से खत्म हो जाएगी और बच्चे को बलगम वाली खांसी से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों ये छोटे बच्चों की बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए बहुत ही बेस्ट सिरप है। दोस्तों बात करते हैं इसके डोज की। तो दोस्तों इसकी डोज बच्चे की एज और वेट के हिसाब से दी जाती है, लेकिन फिर भी इसकी कुछ नॉर्मल डोज मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों 6 महीने से 1 साल के बच्चे को 2.5 ml दे सकते हैं दिन में 2 बार हल्के गुनगुने पानी के साथ, और 1 साल से 1.5 साल के बच्चे को 5-5 ml दिन में 2 बार दे सकते हैं हल्के गुनगुने पानी के साथ। दोस्तों बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट की। तो दोस्तों इस दवा का इस्तेमाल करते समय यदि उल्टी, मितली, सिर दर्द, घबराहट, स्किन पर रेडनेस या इचिंग जैसी कंडीशन दिखे तो इसका इस्तेमाल बंद कर दें और अपने डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों किसी भी दवाई को बच्चों को देने से पहले बच्चे को डॉक्टर को दिखाएं, उसके बाद ही कोई भी दवाई बच्चे को दें। खुद की मर्जी से कोई भी दवाई बच्चों को ना दें। दोस्तों ये वीडियो केवल एजुकेशन पर्पज से बनाया गया है, हम किसी भी दवाई को रिकमेंड नहीं करते हैं। दोस्तों किसी भी दवाई का इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह लें, उसके बाद ही किसी भी दवाई का इस्तेमाल करें। दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी को ऑन करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।